ادارہ ہے یہ تو اسلام آباد میں موجود ہے, لیکن کیا پاکستان کے چاروں صوبوں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے اندر بھی آپ لوگوں کے پروجیکٹس چل رہے ہوتے ہیں؟ نیچرل ہسٹری میوزیم ویسے تو دنیا میں ہم دیکھتے ہیں بہت سارے ہوتے ہیں, ہر سٹی میں ایک بڑا نیچرل ہسٹری میوزیم ہوتا ہے, مگر پاکستان میں یہ ایک ہی نیچرل ہسٹری میوزیم ہے اور اس کے کوئی ایسے برانچز نہیں ہیں ڈفرینٹ ریجنس میں. مگر ہمارے پاس ہم جو ڈسپلے کرتے ہیں وہ اس میں ہم پورا پاکستان کور کرتے ہیں. ہمارے پاس بلوچستان کے اسپیسیمنس بھی ہیں, پنجاب کے پی کے جی بی کشمیر, سارا کچھ ہمارے پاس کور ہوتا ہے. ہم یہیں پہ ان کو بیس لائن انفارمیشن دیتے ہیں, ہمارے سیکشنس کہیں اور نہیں ہیں, ہمارے ان کے ڈپارٹمنٹ سورس نہیں ہیں. پیرانی صاحب یہ بتائیں کہ فارسٹ آف پاکستان بہت بہترین انداز سے آپ لوگوں نے شوکیس کیا ہے, اچھا ڈسپلے کیا ہے, کہاں کہاں کے درخت اور کہاں کہاں کے انوائرمنٹ سے اٹھائے گئے ہیں؟ یہ پاکستان کے مختلف ایریا سے یہ کلیکشن کی گئی ہے, جو اس میں ڈیزرٹ کا بھی آ جاتا ہے, اس میں جو ہے نارتھن ایریا کا بھی آ جاتا ہے, اس میں جو ہے مختلف جو فارسٹ ہے وہاں سے بھی ان کی کلیکشن کی گئی ہے, تاکہ اس کو ہم اچھی طریقے سے ڈسپلے کر سکیں, تاکہ لوگ ان سے فائدہ اٹھا سکیں, وہ دیکھ سکیں کہ ہمارے پاکستان میں کون سے جنگلات موجود ہیں, کون سے پودے موجود ہیں اور ہمیں اس پودوں سے کیا چیزیں ہمیں ملتی ہیں. میرانی صاحب اس پورشن کے بارے میں بتا دیں, پہاڑی علاقوں کی جو ٹوپولوجی ہے وہاں سے صحرا تک بہت اچھے انداز سے اس کو شوکیس کیا ہے, اس کو ڈسپلے پر رکھا ہے. جی جی, یہ ڈسپلے تو اس لیے بنا گیا ہے کہ ہم زمین پہ رہتے ہیں کہ اس میں جو رہنے کے بعد جو اثرات ہونے ہوتے ہیں کہ ہم اس کو میرٹ ڈی میرٹ جو چیزیں تھے ان کو ہم سمجھ سکیں کہ ہم جو اوور فشنگ کرتے ہیں یا ہم جو وہاں پہ درخت نہیں اگاتے کرتے ہیں, تو اگر ہم اوور ہنٹنگ کریں گے یا اس پہ ہم کوکا آلود کی وہ چیزیں چھاپڑ وغیرہ وہ چیزیں سب ہینڈنگ کریں گے جو ان کو پر انوائرمنٹ میں ہو جاتا ہے, جس میں ماحول خراب ہوتا ہے چیزوں کی وجہ سے, وہ ہم ان کو روک سکتے ہیں. میرانی صاحب بایو گیلری کے بارے میں بتائیں, بایو گیلری میں کیا کیا ڈسپلے پہ چیزیں رکھی ہوئی ہیں؟ اس میں مختلف اینیملس کے جو ہیں وہ اس کو اسٹاک کر کے رکھا گیا ہے, تاکہ جو لوگوں کو پتہ چل سکے کہ پاکستان میں کتنے جانور پائے جاتے ہیں, کس قسم کے جانور پائے جاتے ہیں اور کون سی انوائرمنٹ میں رہتے ہیں. تو یہ ڈیزرٹ سے لے کے نارتھن ایریا تک جتنے بھی اینیملس ہیں وہ وہاں پہ دکھائے گئے ہیں, اس میں مختلف انوائرمنٹ کو جو ہے وہ پکچر کے ذریعے اس کو شو کیا گیا ہے, تو اس وجہ سے بایو گیلری کو اس کو ڈسپلے کیا گیا ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ یہاں پہ کیا کیا جانور پائے جاتے ہیں. پرندوں کی دنیا کے نام سے وہ ایک زبردست کارنر آپ لوگوں نے ڈیولپ کیا ہے. پرندے جو مختلف ایریا سے کلیکٹ کیے گئے ہیں, تو ان کو مختلف انوائرمنٹ کے حساب سے ڈسپلے کیا گیا ہے. اس کے آپ پیچھے دیکھیں کہ ایوولیوشنری چارٹ لگا ہوا ہے, جس میں پرندوں میں جو چینجنگ آئی تھی, جس ٹائم میں ڈائنوسارز تھے اسی ٹائم میں پرندے تھے, اس میں جو چینجنگ آئی ہوئی تھی اس کے بعد پھر جو ہے پرندوں کی شکل اختیار کرتے ہیں, تو وہ اسی حوالے سے بھی جو ڈسپلے کیا گیا ہے تاکہ جو پرانے جانور تھے اور اب ان میں کیا چینجنگ آئی ہوئی ہے اور اس میں کون کون سے جانور موجود ہیں وہ ہم نے ڈسپلے کیا ہے کہ پاکستان میں جتنے بھی جانور پائے جاتے ہیں, پرندے پائے جاتے ہیں, وہ وہاں پہ دکھائے گئے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ کیا کیا پرندے پاکستان میں. ہماری پشت پہ ایک بہت بہترین کلیکشن ہے, یہ تمام جانور لے کر آئے, اس کو سٹف کیا گیا, یوگ ہے, براؤن بیئر ہے, مارخور ہے, چیتا ہے, بہت زبردست ڈسپلے کیا ہے. ہم یہ سارے اوریجنل ہیں, اس کے جہاں پہ لیبارٹری وہاں پہ سٹف کر کے ان کو رکھا گیا ہے,
जोलॉजिकल साइंटिस्ट जाते हैं वहाँ पे एरिया से कलेक्ट करके ले आए थे ताकि जो ये ओरिजिनल जानवर का पता चल सके, साइज का, इन्वायरमेंट का, वो सारी डिस्प्ले की गई है ताकि मुख्तलिफ जानवरों का पता चल सके कि ये किस किस्म के जानवर यहाँ पे पाए जाते हैं। ये जो डिस्प्ले है सींग जितने हॉर्न्स जिन्हें आप कहते हैं, तो ये तमाम जंगली हयात के हॉर्न्स हैं या वो जानवर भी हैं जो हम घरों में पालते हैं? ये तकरीबन जो है जंगली जानवर होते हैं वो वहाँ पे हमने रखे गए हैं, लेकिन जो हमें जंगल से मिलते हैं उसको मिलकर उसका स्टॉप करके हमने रखा है ताकि जंगली जानवर का पता चले। घरू जानवर होते हैं तो वो तो सबको इतना मालूम होना होता है, मगर जंगली जानवर का इतना पता नहीं होता कि किस किस्म के साइज के होते हैं और उसमें क्या चेंजिंग होती है, किस किस्म के बने होते हैं। तो इस वजह से डिस्प्ले किया है ताकि जंगली जानवरों का पता चल सके कि जंगली जानवर किस किस्म के यहाँ पे पाकिस्तान में मौजूद हैं। जिम्स एंड मिनरल्स हैं पाकिस्तान के अंदर, वो तो बहुत वाफर मकदार में हैं, तो ये जो डिस्प्ले है ये ओरिजिनल जिम्स एंड मिनरल्स इस वक्त डिस्प्ले पे है? जी, ये सारे जो सैंपल्स रखे गए हैं सब ओरिजिनल हैं और साइंटिस्ट मुख्तलिफ एरिया में जाते हैं और ये कलेक्शन करके ले आते हैं ताकि ये हम अपने म्यूज़ियम में अच्छी तरह से डिस्प्ले कर सकें ताकि लोग उनसे फ़ायदा उठा सकें, उनको देखें करें कि दुनिया के अंदर जो मैदनियात हैं या उनसे जो मिनरल्स मिलते हैं वो किस किस्म के मिलते हैं और उसकी कंडीशन क्या होती है। जिस तरह से ज्वेलरी में मुख्तलिफ मिनरल रूबी इस्तेमाल होना होता है, एमरल्ड इस्तेमाल होना होता है, वो तो एक पॉलिश करके रखते हैं मगर ओरिजिनल उनको पता नहीं होता है कि वो किस कंडीशन में मिलता है। वो अगर देखेंगे करेंगे तो उनको नॉलेज में आ जाएगा कि ये पहाड़ों में जितने भी मैदनियात हैं, जितने भी जेमस्टोन हैं, वो इस कंडीशन में हमें मिलते हैं। अच्छा मीरानी साहब, जिस जगह हम खड़े हैं आपकी पुश्त पे एक बहुत बड़ा वेल है, तो इस वेल को कहाँ से रिकवर किया गया और इसको कब लाके यहाँ पर रखा गया? ये कलेक्शन की गई है बलूचिस्तान के एरिया गवादर से, यहाँ पे 1983 में कलेक्ट किया गया था, उसको मतलब साइंटिस्ट गए थे वहाँ पे ये कलेक्शन करके ले आए थे, फिर उसको डिस्प्ले किया गया। एक बच्चा है, बच्चे की जो है वो स्केलेटन है, अगर इसको बड़े के साथ देखें तो वो बहुत बड़ा हो सकता है, कि इसलिए डिस्प्ले किया गया है ताकि उसको पता चल सके कि जो बेबी फिश है, जो वेल फिश है, वो कितनी बड़ी थी। ठीक है ना, उस हवाले से हम इसको डिस्प्ले किया है ताकि कि लोगों को पता चल सके कि किस तरह से वेल्स पाकिस्तान में पाई गई। अच्छा मीरानी साहब, पाकिस्तान के अंदर तो आतशफिशा का कॉन्सेप्ट तो अभी नहीं पाया जाता है, क्या ये गुजरे वक्तों के अंदर आतशफिशा या एक्टिविटी यहाँ होती थी जिसकी बिना के ऊपर इसको डिस्प्ले किया गया? पाकिस्तान में वॉल्केनिक मौजूद हैं, वो बलूचिस्तान में जो मौजूद हैं वो डेड वॉल्केनो से जो अभी तक एक्टिव नहीं है। किसी दौर में जब प्लेट्स की आपकी टकराने की वजह से उसमें जो मतलब निकलता था उसी टाइम में वो एक्टिव थे, अब क्योंकि बलूचिस्तान का कुछ एरिया है वहाँ पर जो है एक्टिव हो गए नहीं, मगर वॉल्केनोस के जो उसके सैंपल्स वगैरह हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं, वहाँ पे कलेक्ट करके हमने रखे हैं। ये सिर्फ दिखाने के लिए, इसलिए कि लोगों को पता चल सके कि वॉल्केनोस है क्या चीज़, उसमें क्या क्या चीज़ें निकलती हैं और कैसे वॉल्केनोस होते हैं। डायनासोर्स जो थे वो तो दुनिया में मादूम हो चुके हैं, ख़त्म हो चुके थे, तो इसको डिस्प्ले करने की वजह क्या है? ये क्योंकि दुनिया में ये दोनों डायनासोर पाए जाते थे, ये एक 35 मिलियन ईयर्स पहले मौजूद थे
वो कुछ ज़मीन की चेंजिंग की वजह से, अर्थक्वेक की वजह से, कुछ हाई हेजर की वजह से ये जो है वो नस्ल ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि उसी टाइम में बड़े बड़े डायनासोर थे, ठीक है ना। तो उस वजह से ये डिस्प्ले इसलिए किया गया है ताकि फाइव मिलियन ईयर्स में जो जानवर मौजूद थे वो कितने बड़े थे और उसकी साइज़ क्या थी, उसके जो टाइप्स क्या थे। तो मुख्तलिफ डायनासोर के टाइप्स जो है वो रखी गई है ताकि लोगों को पता चल सके कि जो गुजर जो ज़िंदगी थी ज़मीन पे वो किस किस्म के जानवर पाए गए। अच्छा, बस आखिरी सवाल ये बताएं कि ये जो प्रोजेक्ट है ये मुकम्मल है, इसका स्ट्रक्चर ये एक ही ब्लॉक बना हुआ है या मजीद ब्लॉक्स बन रहे हैं, इसको एक्सपेंड करने का इरादा है? नहीं नहीं, ये बेसिकली इसका पीसी पन अगर हम देखते हैं तो इसके 6 ब्लॉक्स फर्दर बन रहे हैं। ये वाले जो ब्लॉक्स अभी हमारे पास हैं ये लिमिटेड पहले ऑफिस के लिए बने थे और उसको अभी हम यूज़ कर रहे हैं। फर्दर जब हमारे डिस्प्लेस के लिए नई बिल्डिंग्स बनेंगी तो आप देखिए बहुत बड़ा होगा और बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ होंगी यहाँ पर। पाकिस्तान म्यूज़ियम ऑफ नेचुरल हिस्ट्री, हमने 3 डिविजन्स का विज़िट किया। हमने पाकिस्तान का फ्लोरा फौना यानी कि सियाचिन के ग्लेशियर से लेकर के समंदर की गहराइयों तक जो जो चीज़ें पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं वो तमाम आप दोस्तों को दिखाया। यकीनन आप लोगों ने इन्जॉय किया होगा। इस म्यूज़ियम में बड़ी तादाद में रिसर्चर्स आते हैं, बच्चे आते हैं स्कूलों के और मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ के, मुख्तलिफ़ जामियात के रिसर्चर्स आते हैं। इसके अलावा मीडिया से मुतालिक लोग भी आते हैं ताकि प्रॉपर एक इन्फॉर्मेशन जो है लोगों तक पहुंचाई जा सके। ये पाकिस्तान का वाहिद अदारा है फेडरल लेवल पे जो जो नेचुरल हिस्ट्री है उसको प्रिजर्व करता है, नहीं प्रिजर्व करता है बल्कि इस पे रिसर्च भी करता है। तो इस इदारे के होने का एक फ़ायदा ये है कि पाकिस्तान में जो भी मुख्तलिफ अदवार में तब्दीलियाँ आती रही हैं उन तब्दीलियों को ये मोनिटर भी करता है और उन तब्दीलियों के हवाले से रिसर्च जर्नल्स में ये लोग लिखते हैं और रिसर्चेस प्रोड्यूस किए जाते हैं। होना तो ये चाहिए कि इस तरह के इदारे तमाम सूबों में, तमाम सूबाई हेडक्वार्टर्स में और इसके अलावा आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी होने चाहिए, क्योंकि ये फेडरल के इदारा है तो फेडरल के इदारे सूबाई सतह पर भी होते हैं। तो इस इदारे की एक्सटेंशन की ज़रूरत है ताकि साइंस और तहकीक के हवाले से, खसूसन जो नेचुरल हिस्ट्री है पाकिस्तान की उसको प्रिजर्व करने के हवाले से, उसकी मॉनिटरिंग के लिए, उस पर रिसर्च करने के लिए इन इदारों का होना लाजमी है। फेडरल लेवल पे यकीनन एक ये बहुत खुशाइन बात है कि एक इदारा मौजूद है, लेकिन सूबाई सतह पर भी इस तरह के इदारों का होना लाजमी है। आप तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया।